लास्ट डे है साल का, जितनी गलतियां तुम लोगों ने पिछले साल की है, ऐसा ऐसा कान पकड़ने का, ऐसा बोलने का सॉरी, इसके बाद नहीं करना मेरे को। अगले 5 महीने तक, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, उसके बीच में बहुत रोलर कोस्टर राइड आने वाले तुम्हारे। किसने बोला मेरे अंदर पोटेंशियल था? अब इतना समझ में आ रहा है तेरे को, तेरे अंदर पोटेंशियल है, गया कहाँ, खत्म थोड़ी हुआ। अभी भी होगा ना, कहीं तो छुपा हुआ अंदर, निकाल उसको बाहर, बंद कर दो ये सब चीजें। COEP, PICT, VJTI, SPIT, SPCE, ठीक है। उसके बाद जाना है तुम्हें वॉलचंद जो सांगली है, फिर उसके बाद जाना है SGGS नांदेड़, और उसमें अगर इस टॉप के लेयर में तुम्हारा एडमिशन नहीं हो रहा तो कमीज एक कॉलेज है लड़कियों के लिए, उसके बारे में सोचना, और उसमें भी एडमिशन नहीं हो रहा तुम्हारा, लड़के हो तुम तो जीका में आ जाना।